वाह, ये देखो बच्चों, इधर तो बहुत सारा खिलौना है। चलो आज हम इसको चला चला कर दिखाते हैं। ये देखो, इधर तो बहुत प्यारा प्यारा खिलौना है। इधर देखो बहुत सारा न्यू न्यू खिलौना है। चलो आज इसको चला कर दिखाते हैं। ये देखो, ये क्या है? ये तो छोटा सा हेलीकॉप्टर है। ये देखो बहुत प्यारा, ये तो हेलीकॉप्टर है। ये देखो कैसे जा रही है। ओहो, इसका देखो पंख बहुत प्यारा ये तो है। चलो ये देखो एक और न्यू गाड़ी, वाह बहुत बढ़िया, ये तो बहुत प्यारा लग रहा है। चलो इसको भी चला कर दिखाते हैं। ये देखो कितना क्यूट है। ये देखो बहुत प्यारा ये तो लग रहा है बच्चों। ये देखो कैसे चल रहा है, बहुत बढ़िया। और देखते हैं और इधर क्या है। इधर तो बहुत सारा खिलौना। ये कि ये तो डॉगी का देखो पैर निकल गया। ओ नो, ये कैसे हो गया इसका? चलो इलाज कराते हैं। चलो इसको तो ले चलना पड़ेगा डॉक्टर के पास। चलो चलो इसको लेकर चलते हैं। ये देखो डॉगी तो बहुत तबीयत इसका ख़राब हो गई। ये देखो इसका तो पैर ही निकल गया है। चलो और देखते हैं इधर। ये देखो इधर तो ट्रक है। वाह, ये देखो बहुत प्यारा ये तो ट्रक है बच्चों। चलो इसको भी लेकर चलाते हैं। ये देखो बहुत सुंदर है, कितना क्यूट है। ये देखो वाह बहुत बढ़िया। इसमें चलो इसको लोडिंग कर लेते हैं। देखो बियर है। ये देखो चलो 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 चलो, ये देखो बहुत बढ़िया। और ये देखो हेलीकॉप्टर बहुत प्यारा, ये तो हेलीकॉप्टर बच्चों। चलो इसको उड़ाते हैं। ये देखो कैसे उड़ता है। ये देखो बहुत प्यारा ये तो हेलीकॉप्टर है बच्चों। देखो इधर तो बहुत सारा ट्रक है। इधर देखो एक और ट्रक। ये देखो ये तो बहुत प्यारा ट्रक है। देखो बच्चों बहुत सुंदर है। ये देखो ये तो लोडिंग करके जाने वाला है। ये देखो बहुत बढ़िया। ये क्या डॉगी कौन गिरा दिया? ये देखो डॉगी तो बहुत खतरनाक डॉगी है। देखो कैसे गिर गया है। ये बहुत कलर सुंदर है इसका। देखो ब्लैक कलर में डॉगी तो बहुत प्यारा है बच्चों। देखो कैसे बैठा हुआ है। इसका जीभ देखो कैसे निकाला हुआ है, बहुत सुंदर है डॉगी। और ये देखो कार, वाह बहुत बढ़िया रेड कलर में। ये देखो बहुत सुंदर कार है। चलो इसको डॉगी को इस पर बैठाएंगे। और ये देखो डॉगी बैठ कर चलेगा पी पी। ये देखो डॉगी कहाँ गया, बहुत बढ़िया। और देखते हैं। ये देखो ये तो बड़ा वाला ट्रक है। वाह बहुत बढ़िया। चलो इस पर स्माइल कार को लोडिंग करेंगे बच्चों। ये देखो दो दो स्माइल कार हमारे पास है, येलो कलर में है, ब्लू कलर में है। ये देखो बहुत प्यारा है। तो इसको भी ले चलते हैं डॉगी के पास। ये देखो दोनों चला गया डॉगी के पास, बहुत बढ़िया। और ये देखते हैं स्कूटी। वाह, ये देखो स्कूटी तो बहुत प्यारा है बच्चों। चलो इसको भी लोडिंग करते हैं बड़ा वाला ट्रक पे। ये देखो ट्रक इसको लेकर चलेगा, बहुत बड़ा वाला ट्रक है बच्चों, बहुत प्यारा है। ये देखो स्कूटी को इस पर रखेंगे और इसको लेकर चलेंगे पी पी। ये देखो देखो ट्रक कैसे लेकर जा रहा है, बहुत बढ़िया तो ट्रक है बच्चों, बहुत सुंदर है। और इधर देखो खरगोश, वाह। और हेलीकॉप्टर बहुत प्यारे प्यारे हमारे पास तो है बच्चों। ये देखो हेलीकॉप्टर कैसे उसको उड़ाते हैं। देखो ये देखो कैसे उड़ रहा है, बहुत बढ़िया तो हेलीकॉप्टर है। और ये देखो खरगोश कैसे बैठा हुआ है। चलो चलो इसको भी चलाते हैं। ये देखो कैसे चल रहा है खरगोश, बहुत प्यारा है। ये देखो कैसे जा रहा है। चलो चलो खरगोश, ये देखो बहुत बढ़िया। और इधर देखते हैं। ये देखो ट्रैक्टर, वाह बहुत बढ़िया तो ट्रैक्टर है बच्चों, बहुत सुंदर है। तो इसको भी चलाते हैं। ये देखो कैसे चल रहा है। और इधर देखो जंगल गाड़ी है, बहुत प्यारा ये तो जंगल गाड़ी है। चलो चलो इसको भी चलाते हैं। और इधर देखो, ये देखो इधर तो बहुत सारा खिलौना हमारे पास है बच्चों। देखो देखो बहुत सुंदर सुंदर खिलौना। ये देखो वाह कितना सारा खिलौना हम लोग के पास है बच्चों। इसके साथ खेलेंगे बहुत मजा आएगा। ये देखो बहुत सारा खिलौना है, इतना सारा खिलौना लाए हैं हम। ये देखो बहुत प्यारा प्यारा है। बाय बाय बच्चों।